ए, अंदर कहाँ बैठ रहा? नदी पार करने के बाद नैया और एक रात के बाद छमिया मेरे किसी काम की नहीं होती। ले 20 की पत्ती उठा और सीधा ऑटो में आ। ये गाड़ी कितनी की आती होगी? ये डब्बे जैसी गाड़ी हाँ 5 लाख में तो आ जाएगी। जा एक खरीद के लेके। क्या भाव? हाँ लाल रंग की लेके आ जा। भाऊ ये तो क्या बोल रहे हैं? गाड़ी खरीद लिया तो सारा पैसा उसमें घुस जाएगा। अपन फिर से गरीब हो जाएंगे ना। दोबारा मजदूर बनना पड़ेगा। गाड़ी में बैठ के मजदूरी करने जाएंगे। केशव मैं यहाँ आया था गाड़ी में बैठ के, अब जाऊंगा भी कहीं, वरना मैं यहाँ से हिलने नहीं